तुम्हारा कौन सा ये वाला बेड है? इधर भाभी, ये वाला। कौन खराटे लेता है सबसे ज्यादा? सईदा? कोई भी नहीं लेता लड़कियों में तो कोई शुक्र है यार, नहीं तो किसी को बहुत आदत होती है। हाँ, लड़कियों में तो कोई भी नहीं। लेकिन अब भी नहीं लेता, उससे पहले भी कोई नहीं लेता था। पक्का? लड़कों में से आई थिंक शायद लड़कों की खैर है, तुम लोगों के कमरे में कोई लड़कियों में से खराटे कोई वाला नहीं नहीं? नहीं यार, बचत हो गई। अगर कोई ऐसा आ जाता खराटे वाला। ये सुना, आप लोगों के कमरे में कौन खराटे लेता है? कोई नहीं। लाला। ये फ्री की शॉपिंग है, कोई नहीं लेता। नहीं ये लाला लेते हैं। हाँ, इतनी शुगर हाई होती है, मैं तो कराटे लेता हूँ, ये डकार मारता ही है। एक आध दफा बस हुआ था, वो अभी भी याद है। बहुत अल्लाह ने इतना बादशाह का घर दिया, अच्छा बेहतरीन, हाँ। इतने अच्छे बेड हैं, जमीन पे रजाई, वही सो जाना, जमीन पे रजाई जमीन पे सोते हो? जमीन पे सोते। तुम्हें आदत है? बिल्कुल होता है ना, आदत होती नहीं है। नहीं, पहले तो बड़ा सोया है ये, फिर एक दिन अचानक आदत हो गई है यहाँ से। जब नहीं मुझे नींद आई बेड तो पे, तो फिर फिर ये मैं नीचे नीचे आ गया। जमीन पे बिस्तर करके सो गया था। किस और कौन किसकी नींद सबसे पक्की है? मतलब होता है ना कि आधी। ट्रक भी गुजर जाए तो नहीं नहीं, आधी तो यहाँ तो लाइट ऑफ होती है, आधी सो जाता। नहीं आधी सोता जल्दी है, लेकिन हाँ। नींद इसकी कच्ची है। नींद इनकी जो है वो पक्की है। मेरी तो लाला- नींद ही नहीं, मेरे बादशाह अच्छा, से वो- पूछ सकती हैं आप। उनके नाम भी ले सकते हैं ना जो चले गए, सारे उनके बारे में भी तो मुझे पता हो ना एक्चुअल कि क्या हो रहा होता है। मैं ये तो नहीं पूछ रही कौन लड़ाका, मैं पूछ रही हूँ कौन नींद का पक्का है। हमारे यहाँ नोमान थे, हाँ नोमान जावेद सिंगर, हाँ, वो सारी रात जागते रहते थे, निगाह भी सो जाता था जल्दी। हाँ। साइम की नींद बहुत अच्छी थी, अच्छा वो बहुत अच्छा, वो मेरे पास आता था, बैठ के कलमे वगैरह रात को पढ़ के फिर वो सो जाता था। हाँ। वो बहुत, ये तो अपने किसी मकसद के लिए आते हैं मेरे पास, फिर उनको थोड़ा सा हंसा देता हूँ, फिर ये सो जाता, ताकि इनके हाँ। सारे दिन की थकन उतर जाती, हाँ। या इनके बेड पे चले जाता हूँ। फिर हम तो अदनान, जब आपको यहाँ पे सोना पड़ा तो आपको कितनी मुश्किल हुई? एक आदत होती है ना इंसान को। जो बेड था हाँ वो बहुत सख्त था, हाँ, और ये जो थे बड़े ज़बरदस्त थे, और नुमान जो सिंगर था उसका मैं क्या बताऊं। और ये फिर- कौन? और फिर आपने मरिया मरिया और सईदा सईदा। बोलते हाथ चल रहा है। अच्छा तो Assalamu alaikum. Please subscribe to AOI Digital YouTube channel for amazing content.